बर्तमान बड़ खबर 6 घूर्णिबलय 7 लघुचाप उपकूल पश्चिम ओडिशा रे प्रबल वर्षार संभावना कालिठू नाकेदम करिबो प्रबल वर्षा तेबे जानिबा संपूर्ण अपडेट केउ सब जिल्ला कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखरे आस्तबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज आसंता 6 तारिख में उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न ओडिशा रे घूर्णिबलय सृष्टि हो 7 तारिख में यह लघुचापर रूप नेब यार प्रभाव में पश्चिम ओडिशा रे प्रबल वर्षा हो 8 और 9 रे उत्तर उपकूल भी बर्षिब वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक एभली आकलन कर जमापड़ी प्रोफेसर पशुपालक कहवा अनुसार एवं कौन मौसुमी ट्रफ ना तेज आसंता 7 दिन जाए यह फेरबार संभावना भी नहीं 6 तारिख सन्धार उत्तर पश्चिम बंगोपसागर संलग्न ओडिशा उपरे घूर्णिबलय सृष्टि हो 7 रे लघुचापर परिणत पर से स्थान में केन्द्रीभूत हो 8 और 9 तारिख में यह पश्चिम उपर रहिब 10 और 11 तारिख बेलू संलग्न झारखंड उपर रहिब 6 और 7 तारिख में सुंदरगढ़ ठारू संबलपुर जाए अंचल में प्रबल वर्षा हो पारे सुंदरगढ़ और यार आखपाख जिलार किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही है तेज बालेश्वर सुंदरगढ़ जाए संलग्न जिले में मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही है 8 और 9 तारिख में उत्तर उपकूल बालेश्वर भद्रक मयूरभंज केन्दुझर और सुंदरगढ़ में मध्यम अति प्रबल वर्षा हो पारे पश्चिम ओडिशा रे स्वल्प मध्यम धरण वर्षार संभावना रही है 10 और 11 तारिख में सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा देवगढ़ में मध्यम प्रबल वर्षा हो किंतु केन्द्रापड़ारू गंजाम जाए समस्त उपकूल जिले में कम वर्षा हो तेबे गजपति अभिभुक्त कोरापुट नयगढ़ और ढेंकानाल रे आसंता 7 दिन जाए वर्षा कम रहिबो तेबे आज भुवनेश्वर दिन बेला तापमात्रा 2 डिग्री बढ़िबो 6 और 7 तारिख में वर्षा पाई तापमात्रा पुणी कमिबो 10 पर ताती पुणी बढ़िबो बोली प्रोफेसर पशुपालक पूर्वानुमान करिसंती तेबे पाणीपाग विभाग आकलन कहूछि 6 तारिख में केन्दुझर भद्रक जाजपुर कटक केन्द्रापड़ा ढेंकानाल बालेश्वर मयूरभंज नयगढ़ खोर्धा पुरी और जगतसिंहपुर में 70 से 110 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होवार संभावना रही है उपकूल ओडिशार अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे 7 तारिख में कटक बौद्ध ढेंकानाल अनुगुल संबलपुर देवगढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे उत्तर ओडिशा और अभ्यंतरण ओडिशा भी वर्षा हो सेपरी गत काली काँ भाँ किसी स्थान में वर्षा होती गत 24 घंटे में झारसुगुड़ार लखनपुर में 37.8 मिलीमीटर वर्षा होती सुंदरगढ़ हेमगिरी में 37.4 और बणाई में 25 मिलीमीटर वर्षा होती।